ठंड की शुरुआत हो गई है और ठंड के मौसम में सबसे ज़्यादा परेशानी सर्दी, जुकाम और खांसी से होती है। आज मैं आपको सर्दी, खांसी और जुकाम की घरेलू दवाइयाँ बताऊंगा, जिसे लेकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बीवी सिंह और स्वागत है आपका मेरे चैनल आयुर्वेदिक हेल्थ टिप्स में। दोस्तों, सर्दी, खांसी और जुकाम ठंड के मौसम में तेज़ी से फैलने वाली कॉमन बीमारी है, जो हर किसी व्यक्ति को हो जाती है, जिसमें मरीज बहती नाक, खांसी और छींक की वजह से चिड़चिड़ा हो जाता है और आनन फानन में वह मेडिकल स्टोर पर जाकर एलोपैथिक दवाई लाकर उसका सेवन कर लेता है। लेकिन उसी एलोपैथिक दवाई से आराम मिला तो ठीक, वरना पैसे की बर्बादी और कोरोना होने का डर भी बैठ जाता है, जिसमें हज़ारों रुपयों की तो बर्बादी होती ही है। दूसरा, एलोपैथिक दवाई के सेवन से साइड इफ़ेक्ट्स में भी गिर जाते हैं। दोस्तों, आज मैं घर में ही पाए जाने वाली 4 औषधि के बारे में बताऊंगा, जो कि सर्दी, खांसी और जुकाम का रामबाण इलाज है। पहली औषधि दोस्तों, अदरक का रस। दूसरी औषधि, हल्दी पाउडर। तीसरी औषधि, तुलसी का रस। और चौथी औषधि, शहद। इन चारों को बराबर बराबर मात्रा में, आप समझे तो 1/4, 1/4, 1/4, 1/4 चम्मच लेकर इन सबको मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें। मैं गारंटी देता हूं दोस्तों कि इस औषधि से किसी भी प्रकार की सर्दी, किसी भी प्रकार का जुकाम और किसी भी प्रकार की खांसी गारंटीड ठीक हो जाएगी। इनकी मात्रा एक बार से जान लें। 1/4 चम्मच अदरक का रस, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच तुलसी का रस और 1/4 चम्मच ही शहद। इन चारों को मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें और सर्दी, जुकाम, खांसी से छुटकारा पाएं। दोस्तों, मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नई जानकारी पाने के लिए एक प्यारा सा कमेंट करें। जय हिंद।